आज आम्ही हिंगा जे कोणते मीडिया आपला की आमचं जे कोणतं प्रॉब्लेम हिंगा एटली वर्ष आली जे कोणते आहे हिंगा जो कोणतं आमचं प्रॉब्लेम कोणjú पडला आणि कोणjú काय सॉल्व करणार हिंगा जे कोणते ही जो कोणती वाढ जे कोणती आहे एक धाकलीशी वाढ ही वाढ इतली खतरनाक आणि इतली डेंजर वाढ की आता हिंगा पाणी नाही पाणी भरून असते ही वाढ कोणती म्हणून खबर नाही वाल कोणती म्हणून खबर नाही हिंगा तुकून जे कोणते एटली बिझी रोड हो मिलटे हिंगातून गाडी होता एकदम गावाचं इतना बिझी रोड बोला हो हिंगा जे कोणते आम्ही फॅमिली घेऊन होतात आमचे पाटरे आबुल्यो रहता सामने चढ़मे रहता अल्लाह ना करो अगर काही हाल बिन पडले तिने आबुल्यो ये कोण फॉर्म से जवाब दे हो आम्ही जे कोणते म्युन्सिपाल्टीमध्ये गेले म्युन्सिपाल्टी काउन्सिलरकडे गेले म्युन्सिपाल्टी जे कोणते तिका जिम्मेदार जे कोणी वाटे त्यांचे तिका बेसून होते जे कोणते ते खाल ठेवला आम्ही ते टायमार जे कोणते जिम्मेदार होते त्यांच्याकडे गेले आमका सम्मुख का देता का बदन दिलासा देता का बदन हे काम जाऊन होतले हे काम जातले हे जो फंड आहे नाही याचा फंड येऊसो आहे आमचे जे कोणते एदिशी कामासबाब जे कोणते तकरीबन काही नाही मला 1.5 वर्षापुढे 2 वर्षापुढे हिंगा जे कोणते म्युन्सिपाल्टी चीफ ऑफिसर पळून गेलो होतो आणि बाकायदा सांगलो होतो हिंगा नलो घालतो बोलून नलो घातला आमगिरी तुमका वाट बराबर जातले आज सर जे कोणते आहे ना नलो घालून गेलो ना वही वाट बराबर करून गेली आमच्या सबब ही वाली तकलीफ आहे जी जे कोणती वाढ ही जे कोणते आमच्या सबब हिंगा आवाम जे कोणते गावी आवाम जे कोणते समजते आम्ही आमचे नुमाइंदा के काय नुकून वाढता का बदलून आमचे कोम पुढे असो आमचं नुमाइंदो पुढे असो आमच्या कोमाचे काही नाव दो आम्ही जे कोणते आमचे नुमाइंदा नुकडून आणला मागीर जे कोणते आमचं नुमाइंदो काय आमची फोनेको हल्लाय आम्ही फोने करतात हिंगा जो कोणते म्युन्सिपाल्टी काउन्सिलर आम्ही फोने करतात फोनेको हल्लाय फोने रिसिव्ह करणार एक म्युन्सिपाल्टी काउन्सिलर बोलला मागीर एक कोमासो नुमाइंदो बोलला मागीर तो जे कोणते अर्धी राती झाला फोन आखलो कास पब्लिक असो तेका जे कोणते म्युन्सिपाल्टी जे कोणते कोमासो जो कोणते नुमाइंदो आम्ही नुकडून आला तो फोन रिसिव्ह को करणार जवाब को देणार आवामा तासा जे कोणते मोदी एक आपली एक जाती रहेगा का बदन इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह नेक्स्ट जो कोणते म्युन्सिपाल्टी इलेक्शन जातलो आमचे जे कोणते मुस्लिम एरिया भितर जे केन्ना 100% आमकां मुसलमान येता करता आम्ही तिंगा एक 3-4 कॅन्डिडेटा सोडून करून आम्ही झुजो येऊ तेजे भितर जे कोणते ती कॅन्डिडेट जिकून आयला किती करतले आमकां काय का बसला आम्ही हिंगा भडकल्याचं काय आसानीन आम्ही सीट हाकलून देतात कोणाचा नको ही समोरडी आज पुढे तुकून ही चीज जाऊन आयली ते तासा तांकां जे कोणते आहे कामाचे जे कोणते काही हे करत नाही तांकां फुकटा भितर सीट मिळता म्हणून ताजो आम्ही जराशी त्यांना मेहनत को करो ते काउन्सिलर मेहनत करो त्यांना वोट पडो ते केटले वोट हाडू शकता का पंजाब नाही एक नुमाइंदो केटले वोट हाडू शकता पंजाब त्याच्या भितर केटली ताकद आहे का पंजाब आम्ही कोणाजो उभे करतात कोणाजो अडतात कोणाचे मुलगा मुरवत भितर कोणाजो उभे करतात कोणी शिफारीश दिले कोणी हे दिले कोणी ते दिले म्हणून आमका जे कोणते हिंगा जे कोणते सही आवामाचे काम करतो नुमाइंदो कास सही आवामा घेऊन वतलो आणि आवामाचे दर्द दुख आणि तकलीफे कामा येतलो आम्ही का फायदा आहे हिंगा बरं हिंगा गाडीवर खाल पडता हिंगा बाकायदा गाडीवर खाल पडता फॅमिली मिली असल्यान ही कोणाची आम्ही कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली आहे का ताजो जे कोणते आता जे कोणते एटले आपलो बाकी जे कोणते परा तुम्ही का काम भटकल का एक बहुत पुराना एरिया है ये लेकिन तरक्की के कामों से बहुत दूर कोसों दूर यहाँ पर ख़ासकर जो है रास्तों की तकलीफ़ ख़ासकर ये रोड पिछली बार भी मनकल वैद्य उससे पहले जेडी नाइक कहीं एमएलए भी आकर यहाँ पर विज़िट दे चुके हैं अभी तकरीबन हाल करीब में चीफ ऑफिसर और तहसीलदार यहाँ पर विज़िट दिए थे और उन्होंने वादा किया था कि तकरीबन बारिश से पहले यहाँ पर एक रोड कंप्लीट एक पक्का रोड बना देंगे लेकिन जो है तकरीबन बारिश होके अभी लोगों को इतनी दुश्वारियों का सामना करना पड़ रहा है उसके बावजूद यहाँ पर रोड का कोई दूर दूर तक कोई आता पता नहीं है। असल बारिश के वक्त में इतनी तकलीफ़ होती है कि पानी कहाँ से जा रहा है और रास्ता कहाँ पर है ये तकरीबन जो है पहचान करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ख़ासकर कितने लोग यहाँ पर कितनी गाड़ियाँ गिरती है और बहुत सी दुश्वारियों का सामना करना पड़ता है। इसीलिए हम मीडिया के तमाम साथियों से अपील करते हैं कि वो इस चीज़ को ज़्यादा ज़्यादा हाईलाइट करें कि जो है यहाँ पर काम करने वाले ऑफिशियल्स या काउंसलर्स जितने काउंसलर्स है या म्यूनसिपैलिटी प्रेसिडेंट है या चीफ ऑफिसर या इवन चीफ मिनिस्टर तक हमारी बात जाए कि ये तकरीबन ये मुश्किल से 1 किलोमीटर का हार्डली लेस देन 1 किलोमीटर से कम का जो है रास्ता है और यहाँ पर अभी तक जो है कंप्लीट एक रोड करने की मतलब कोई किसी ने सोचा नहीं है अभी तक। इसीलिए हम दरख्वास्त करते हैं कि जल्द से जल्द यहाँ पर एक परमानेंट रोड बनाया जाए। खड़े हैं ये इलाका खलीफा मोहल्ले से होकर डारंटा और डोंगर पल्ली से जाके मखदूम कॉलोनी और बंदर तक पहुंचता है और यहाँ से जो है अक्सर लोग यहाँ से गाड़ी वगैरह से सफ़र करते हैं
और यहाँ तकरीबन जो है कई सालों से यहाँ सही रोड नहीं बना हुआ है। चीफ ऑफिसर हो या प्रेसिडेंट हो या काउंसलर हो, सब लोग यही कहते हैं कि 1-2 दिन के अंदर रोड हो जाएगा। पिछली बार जो है हमारे सामने कई लोगों ने जो है कई लोग गाड़ियों से गिरे, उसके बाद यहाँ चीफ ऑफिसर ऑन द स्पॉट यहाँ पर आए भी, लेकिन कभी यहाँ पर परमानेंट काम नहीं हुआ है। वक्ती तौर पर मट्टी वगैरह डाल के थोड़ा सा रोड बराबर कर दिया जाता है, जिसकी वजह से जो है बाज़ मरतबा यहाँ तक हालात पहुँच जाते हैं कि पानी की वजह से रोड नज़र नहीं आ रहा है और कई लोग जो है पानी में गिर चुके हैं। तो इस बार जो है हम खलीफा मोहल्ले से इस रोड के लिए जो है बहुत ज़्यादा परेशान भी हैं और हम लोगों ने सोचा है, हमारी कमेटी ने भी सोचा है कि इस बार अगर परमानेंट इसका काम नहीं हुआ तो हम लोग जो है ये रोड बंद कर देंगे। हम लोग डायरेक्टली जो है इंतज़ामिया को ये बात कहना चाहते हैं, इंतज़ामिया से। उसके बाद जो है हम लोग एक बात भी नहीं सुनेंगे, क्योंकि यहाँ जो तकलीफ हो रही है, जिससे लोगों को सामना करना पड़ रहा है, उसकी वजह से हम लोगों को ये करना ज़रूरी हो गया है। हम लोग आखिरी बार अपील करते हैं, चाहे किसी भी इंतज़ामिया से हो, किसी भी इदारे से हो, एक मरतबा यहाँ रोड बनना ज़रूरी है। वरना इतने छोटे इलाके में तकरीबन जहाँ पर आधा किलोमीटर भी रोड की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पर अगर काम नहीं होगा, और यहाँ तकरीबन जो है पूरा तरक्की इलाके हैं, तरक्की मखदूम कॉलोनी में है, वहाँ सब रोड पड़े हुए हैं, लेकिन ये छोटा इलाका बचा हुआ है। हम लोग आखिरी मरतबा आप लोगों से अपील करेंगे कि मीडिया वालों से मैं दरख्वास्त करूंगा कि हमारा जो ऐलान है वो सबको सुना दे। अगर इस मरतबा यहाँ पर रोड नहीं पड़ेगा तो हम लोग ये रोड बंद कर देंगे। मखदूम कॉलोनी से नीचे डोंगरपल्ली दारंटा का एरिया है, जो इधर पानी जो आता है मखदूम कॉलोनी और पूरा गांव का पानी इधर आके छोटे से नाले में आके इधर जमता है और बाकी सब दूसरे के घरों में सब जाता है। ये ड्रेनेज का प्रॉब्लम, इधर पूरा सिस्टम फेल है, ये ड्रेनेज का सिस्टम पूरा फेल है। ये पूरा अपने हमारे मालिक की जगहों में से पानी आता है और जो है ड्रेनेज सिस्टम फेल होने की वजह से इधर पूरा रास्ता सब पूरा ख़राब हो गया है डोंगरपल्ली दारंटा एरिया का। ये रोड पर से पानी बह के चला जाता है, इससे सब लोगों को तकलीफ़ होती है, मोहल्ले वालों को और गांव वालों को। इधर काम की कोताही होती है म्यूनसिपाल्टी वालों की। दारंटा से एरिया हो, यहाँ बेल्ली तुकून बंदरा तुकून मखदूम पूरा गाडी हांचे वचूचे, एक का यहाँ पाण्याची तकलीफ जाता आणि उपरल्यान यहाँ पाणी कोणते येता पुरा हिंगा जाम जाता। दरम्यान येऊन पाणी आमचो पागरोचो खाल पडलो, पागरो खालून पुरा पाणी भितर राहिलें, आमकां बरी नुकसान जालें। आमी कौन्सिलराक सांगलें, कांय जवाब दिला ना, तर बरें मेहरबानी केटी दक्कन जाता हिंगाची कोशिश करची पाण्याची आणि रोडाचें काम जल्द जल्द करचें। अगर हेजे उपर एक्शन घेन नासल्यान आमी इंशाल्लाह हिंगाचो रोड ब्लॉक करचो इरादा केला आमची कमिटी आणि दारंटाची मखदूमाची डोंगरपल्लीची कमिटी। अगर ते सिलसिला पर रोड दक्कन करूचे, काम जारी करचे आणि मिडियाक आमी दरख्वास्त करता की वो मेसेज फुडें पावत करचे, कौन्सिलराक पावत करचे। मातयेचो रोड आहे, बरें डांबर रोड करचे।